अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मेरा नाम है बासित और आप देख रहे हैं कंटेंट क्रिएटर। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को मर्सिडीज़ जी क्लास जी वैगन की अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाला हूँ, वो भी 1/24 में है। और इस गाड़ी की अनबॉक्सिंग आपने देख ही ली होगी मेरे चैनल पे, ये आई थिंक काफ़ी देर पहले आ गई थी और इसकी भी मैंने आपको रिव्यू दिखा दिया था इस गाड़ी का भी। सो अब हम इसको अनबॉक्स करना तो हम साइड पे कर देते हैं। देख सकते हैं इसकी पैकिंग तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। इसकी डिटेलिंग 1/18 के मुकाबले किया 1/18 की जितनी इसकी डिटेलिंग है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छी है। और ये भी आप ये तो फुल ब्लैक है, देख सकते हैं सारा कुछ इसके बारे में लिखा हुआ है। मेड इन चाइना वगैरह, डाई कास्ट, सिमुलेशन, साउंड एंड राइड, फुल पैक सीरीज़। और ये जी क्लास किसी और लैंग्वेज में लिखा हुआ है। सो फर्स्ट हम इसको अनबॉक्स करते हैं। ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी डिटेल है और बहुत ही अच्छा स्केल है 1/24 भी। ये आप देख सकते हैं आप इंजन देख सकते हैं, हम मर्सिडीज़ का लोगो है ऊपर और साइड पे V12 लिखा हुआ है। ड्यूअल सिलेंसर इस साइड पे है, 4 सिलेंसर। जी क्लास लिखा हुआ है, G63। ट्रंक स्पेस भी आप देख सकते हैं और ये भी सिलेंसर है। अच्छा, ये कोई फिट भी नहीं, इसके डोर से लाइट्स नहीं ऑन होती जैसे वो CRV की होती थी ना या दूसरी गाड़ियों की, वैसे इसकी नहीं होती। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी डिटेल है। इससे भी इसकी फ्रंट लाइट्स मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी डिटेलिंग है और 1/24 में ये काफ़ी अच्छी लग रही है। फिराड़ी दरअसल बहुत ज़्यादा डाउन होती है, तो इसलिए वो 1/24 में भी इससे काफ़ी ज़्यादा तक इसके डोर्स के हाफ मिड तक आती है फिराड़ी। और जो जी वैगन ये तो फिर SUV है, तो ये बहुत ज़्यादा ऊंची होती है। सो इसकी हाइट बहुत ज़्यादा होती है। उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय चैनल फॉर न्यू अपडेट्स। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।